हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल ऑल इन वन सॉल्यूशन इन हिंदी में। दोस्तों मैं हूं नीरज आर्य। दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको डेयरी पशुपालन से संबंधित जानकारी। दोस्तों वीडियो से शुरू करने से पहले मैं आपसे अनुरोध करूंगा, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं, जिससे हमारी वीडियो मिलेंगी सबसे पहले सबसे जल्दी। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों किस तरह से मुनाफा कमा सकते हैं इस डेयरी व्यवसाय में और डेयरी फार्म व्यवसाय को सफल कैसे बना सकते हैं, कुछ ये मंत्र बताए जाएंगे आपको आज। इसको आप ध्यान से सुनिएगा। इसको समझने के लिए आप पूरी वीडियो लास्ट तक देखते रहें। दोस्तों डेयरी के व्यवसाय में सफल होने का सबसे अहम तत्व रुचि है। डेयरी व्यवसाय में सफल होने के लिए लगन से काम करें। दोस्तों इस व्यवसाय की निगरानी करना बहुत महत्वपूर्ण है ताकि इसकी गतिविधियों से प्रतिदिन जुड़े रह सकें। कभी भी बड़ी पूंजी के साथ इसकी शुरुआत ना करें और इसकी शुरुआत एक या दो पशु से करें और इसकी चुनौतियों को समझने और डेयरी के क्षेत्र में अनुभव लें। एक बार जब आप इस व्यवसाय से जुड़ गए तो उसके बाद आप इसका बड़े पैमाने पर विस्तार कर सकते हैं। दोस्तों शुरुआत में डेयरी फार्म में व्यवसाय में आप अपना पैसा ना लगाएं। जब आपको विश्वास हो जाए तब आप व्यावसायिक डेयरी फार्मिंग के लिए कोशिश करें। चारे का खर्च खत्म करने के लिए घर पर ही हरे चारे की उपजाने की व्यवस्था करनी होगी। इसके लिए यह सुनिश्चित करना होगा कि आपके पास पर्याप्त भूमि हो ताकि जहां आप हरे चारे की खेती कर सकें। अच्छे दूध की प्राप्ति के लिए इन हरे चारे को परिरक्षित चारा बनाएं। दोस्तों व्यावसायिक डेयरी फार्म बिजनेस में प्रवेश करने से पहले अच्छी गुणवत्ता और अच्छी संरचना वाले पशुओं का चुनाव बहुत ही महत्वपूर्ण है या होता है। पशुओं के लिए गाढ़े चारे की खरीद जहां तक संभव हो सके कम से कम कीमत पर खरीदना चाहिए। सफल डेयरी किसान बनने के लिए बछड़ों की अच्छी देखभाल जरूरी है। मादा बछड़े के 3 साल होने पर वो दूध देना शुरू कर सकती है, जिससे पूंजी का खर्च घट सकता है। दोस्तों गर्भाधान के चक्र की पहचान करनी होगी और भैंस में सूखे की समस्या मतलब दूध देना जब बंद कर देती है, वो उसका जो पीरियड होता है वो सूखा कहलाता है। तो दोस्तों भैंस में सूखे की समस्या, दूध देना बंद होना खत्म करने के लिए वक्त पर गर्भाधान जरूरी है। इस बात को सुनिश्चित करें कि पशु चिकित्सक फार्म पर 2 सप्ताह के में एक बार जरूर आए। डेयरी उद्योग में ज़्यादा मुनाफा कमाने के लिए बड़े ग्राहकों को सीधे दूध बेचने के लिए अच्छा मार्केटिंग प्लान तैयार करें। इससे दूध संग्रहण में आपके फार्म पर होगा और जहां आप प्रतिदिन बड़ी मात्रा में दूध खरीद सकेंगे। दोस्तों ये थी डेयरी से संबंधित, फार्म से संबंधित आपकी जानकारी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप इसका ध्यान रखेंगे, अधिक पूंजी नहीं लगाएंगे, पहले 1-2 पशु रखेंगे। कि दोस्तों लोन तो ले सकते हैं मगर लोन लेने में थोड़ा है ना उतारना भी होता है, वो इसलिए सावधानी से काम करें। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। यदि पसंद आई हो तो दोस्तों लाइक कर दें। दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं, जिससे हमारी वीडियो मिलेंगे सबसे पहले सबसे जल्दी। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।